lost my reflection, thinking about what you mentioned. You were supposed to be the one to take every last pain away. Nothing on our love. हे गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ योर प्रभा क्रिएटिव चैनल की और एक फ्रेश एपिसोड में। मैं हूँ आपके साथ प्रभा। दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए कुछ खास है। जी हाँ, आपके लिए एक सरप्राइज है। बट आपने थंबनेल तो देख लिया होगा, तो थंबनेल देख के आपको सरप्राइज का पता चल गया होगा। तो सरप्राइज अभी सरप्राइज नहीं रहा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने NS200 पे जो इंजन गार्ड है, इंजन क्रैश गार्ड है, उसको मैंने इंस्टॉल किया। तो चलिए इसका लुक मैं पहले दिखाता हूँ। ये देखिए, ऊपर से, नीचे से, सामने से ये कैसे दिखता है, आगे से, ठीक है। ये देखिए, एंड पीछे से इसको दिखाते हैं। ये देखिए, ये पीछे से अब ऐसे दिखता है। दोस्तों, ये वाला स्विच के ऊपर मत जाइए। ये हैज़ार्ड का स्विच यहाँ पर मैंने इंस्टॉल किया। यहाँ पर देखिए, इसके साथ स्लाइडर भी मिलता है। ये मेटल का बना हुआ है स्लाइडर। एंड ये जो है, ये ब्रांडेड प्रोडक्ट है। इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही सही है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एलन की नट के साथ यहाँ पर फिक्स्ड किया। एंड यहाँ पर जो कंपनी फिटेड जो स्क्रू था उसके साथ यहाँ पर फिट किया। एंड यहाँ पर आपको फिट करना होता है। एकदम सिंपल सा फिटिंग्स है। यहाँ पर मैंने इसको फिट किया। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका लुक्स आगे से कैसे दिखता है। तो चलिए साइड वाला भी दिखाते हैं। ये देखिए कैसे लुक, आप देख सकते हो उसका लुक कैसे है। दोस्तों, वीडियो में मुझे लगता नहीं ये जस्टिस हो पाएगा कि आप लुक्स को ठीक तरीके से समझ पाएंगे, पर ये रियल में बहुत ही सही लगता है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। आप यहाँ पर देख सकते हो उसके साथ स्लाइडर भी मिलता है। ये देखिए, ये जो स्लाइडर है इसका ये जो पहले जो स्टॉक था उससे ये थोड़ा सा ज़्यादा एक्सटेंड हुआ, तो बाइक का अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। एंड जो खास बात है इस इंजन गार्ड का, ये जो रेडिएटर का जो गार्ड है, यहाँ पर रेडिएटर गार्ड भी आपको मिलता है। तो अगर आपका बाइक क्रैश होता है तो रेडिएटर टूटने का या लीकेज होने का कोई खतरा नहीं होता है। एंड आपको मैं इसके रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन देता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है बहुत ही सही गैप है। ये जो है ये मेटल का बना हुआ है। आप देख सकते हो ये नट कंपनी से आया है, ये वाला नट। एंड यहाँ पर मैंने फिटिंग किया, ये भी कंपनी फिटेड आता है। एंड यहाँ पर स्टॉक नट से मैंने यहाँ पर लगवाया। एकदम ईजी इंस्टॉलेशन प्रोसेस है, इसलिए मैंने इंस्टॉलेशन का वीडियो यहाँ पर मैंने आपको नहीं दिखाया। दोस्तों, यहाँ पर आप सामने से भी देख सकते हो इसका लुक कैसे आता है इंस्टॉल करने के बाद। दोस्तों, रियली इसको इंस्टॉल करने के बाद इसका लुक मुझे बहुत ही सही लगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। फिर से आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ब्लैक कलर में आता है ये। तो इसका जो बिल्ड क्वालिटी है बहुत ही सही है, ज़बरदस्त, एकदम सॉलिड बिल्ड क्वालिटी है इसका। दोस्तों, इसको इंस्टॉल करने के बाद ये जाहिर सी बात है कि बाइक का वेट इंक्रीज़ होगा। लगभग 5 से 6 किलो तक ज़्यादा वेट होगा बाइक का, तो वो आप जान लीजिए। बट ये जो प्रोटेक्शन मिला बहुत ही सही है प्रोटेक्शन। एंड लुक्स के मामले में तो ज़बरदस्त, मुझे तो सही लगा। एंड आप कमेंट करके मुझे बताइएगा ये लुक्स आपको कैसे लगा। आपको पीछे से भी दिखाते हैं। ये देखिए, साइड से भी आपको दिखाते हैं कैसे दिखता है। ये देखिए, एंड इंस्टा पे आपको इसका पिक्चर मिल जाएगा, आप वहाँ पर भी देख सकते हैं। दोस्तों, इंस्टा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिर मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप परचेस करना चाहते हो आप इंस्टा पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, वहाँ पर DM कर सकते हो। तो दोस्तों, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा ये आपको कैसे लगा। NS के ऊपर शायद ये फर्स्ट वीडियो होगा जो किसी ने ये क्रैश गार्ड को NS पे इंस्टॉल किया, इस टाइप का क्रैश गार्ड को। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो रेडिएटर एंड जो गार्ड है इसके बीच में भी बहुत सा स्पेस दिया हुआ है। ये देखिए, इसका लुक देख सकते हो, यहाँ से बहुत ही सही दिखता है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ पर आप देख लीजिए, ये देखिए स्लाइडर, इसके साथ बाइक क्रैश होने पे ज़्यादा कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा। देख सकते हो सही गैप यहाँ पर दिया हुआ है। तो इसका लुक आपने देख लिया, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको ये कैसे लगा। इसका जो गैपिंग है यहाँ पर सही दिया हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। रेडिएटर को सही प्रोटेक्शन देगा। एंड यहाँ पर जो स्लाइडर है
पहले वाला जो इंस्टॉल्ड आता था उससे ही इसका लेंथ थोड़ा सा ज़्यादा है, तो वो भी सही है। एंड इसका जो बिल्ड क्वालिटी है ज़बरदस्त है, नो डाउट मैं रिकमेंड कर सकता हूँ, आप नो डाउट इसको परचेस कर सकते हैं। अगर इसके रिगार्डिंग आपका कोई भी क्वेश्चन हो, आप जानना चाहते हैं कि कहाँ से इसको परचेस किया जाए, तो आप मुझे इंस्टा पे कांटेक्ट कर सकते हो। इंस्टा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप डायरेक्टली मुझे इंस्टा पे डीएम कीजिएगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो पसंद आता है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फिर मिलता है अगले दिन अगली वीडियो पे, टिल देन बाय बाय, टेक केयर। One more minute, 'cause I